हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मनीष। स्वागत है आपका हमारे MSI क्लासेस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, जैसे कि हम लोग पढ़ रहे हैं परसेंटेज, ये परसेंटेज का पार्ट 2 है। पार्ट 1 ऑलरेडी आपको अपलोड कर दिया गया है, उसमें हमने बेसिक क्वेश्चन लिए थे और इस पार्ट 2 में एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं। फ्रेंड्स, पहले मैं इसमें टाइप्स बता देता हूँ कि किस किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला टाइप ये है कि ए बी का कितना परसेंट है, और दूसरा है बी ए का कितना परसेंट है। आज जो मैं टाइप पढ़ा रहा हूं ये हमने इस रिलेटेड क्वेश्चन पार्ट 1 में किया था। तीसरा टाइप है ए बी से कितना परसेंट अधिक या कम है, और फोर्थ है बी ए से कितना परसेंट अधिक या कम है। ये जो मैंने चार टाइप आपको करवाए हैं पार्ट 1 में, इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने करवा रखा है आपको। तो देखते हैं और समझते हैं। जैसे मैंने क्वेश्चन ले लिया, मैं यही क्वेश्चन करा देता हूँ एग्जाम्पल के तौर पर। क्वेश्चन ये है कि 30 जो है 50 का कितना परसेंट है, ये क्वेश्चन है। ठीक है, इसका बेसिक मैंने कैसे कराया था आपको कि 50 का मतलब गुणा कितना मतलब x बटे में 100 बराबर 30, और जब इसको सॉल्व करेंगे तो 5 दूनी 10 और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 3 दूनी 60, तो 60% है। लेकिन अगर हम इसको ऐसे करें, पहला ले लेते हैं, ए को मान लेते 30 और बी को मान लेते 50। ठीक है, या ऐसे करिए जहां भी आपको का या से नजर आ जाए, ठीक है, उसको आप अपॉन में रखिए। जैसे मैं बताता हूं, यहां पर मैं इसको जरा रफ कर देता हूं कि 30 ऊपर आ जाएगा और 30 50 का कितना परसेंट, जो का या से आ जाए उसको हमें नीचे रखना है और गुना में 100 कर देना है बस। तो ये कितना हो जाएगा, 20 तिया 60, एक लाइन में आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इस टाइप के क्वेश्चन, ये चार टाइप हैं। इस टाइप के क्वेश्चन मैंने वीडियो पार्ट 1 में करवा दिया है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग फर्स्ट क्वेश्चन देख पा रहे हैं, क्वेश्चन है चावल की कीमत 60% बढ़ा दी गई है, तो ज्ञात कीजिए कि कुल खर्च को पूर्व के समान रखने के लिए खपत कितने परसेंट कम करना होगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने टाइप थर्ड बताया था। टाइप थर्ड में ये क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है। क्वेश्चन क्या है, चावल की कीमत 60% बढ़ा दी गई, तो हम इससे इसका फ्रैक्शन निकालेंगे पहले। तो 60% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होगी वो होगा 3/5। ठीक है,
अब ये 5 है, मैंने आपको पार्ट 1 में बताया था, इसको हम ओरिजिनल नंबर कहते हैं। ये हमारी ओरिजिनल वैल्यू है। और अगर हम प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें तो ये हमारा कॉस्ट प्राइस होता है। और अगर हम सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट के बारे में बात करें तो ये हमारा प्रिंसिपल होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब चावल की कीमत हमने 5 मान ली, तो 5 का 60% 3 होगा। ठीक है, 60% बढ़ा दिया गया तो 5 और 3 जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 8। पहले 5 थी, 60% बढ़ा दिया गया तो कितना हो गया 8। अब मैंने बताया था आपको टाइप थर्ड में कितने परसेंट कम या ज्यादा, ऐसा क्वेश्चन है तो कैसे करेंगे, बड़ा में से छोटा वैल्यू घटाएंगे, तो 8 में से हम 5 घटाएंगे और जिसके रिस्पेक्ट में क्वेश्चन बोल रहा है उसको हम नीचे रखेंगे और गुना में 100 कर देंगे। बस ये फ्रेंड्स मैंने सिर्फ समझाने के लिए बताया आपको। अगर आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आप इसे एक लाइन में इसको सॉल्व कर देंगे। तो क्या होगा इसका आंसर, 8 में से 5 गया 3 बटा 8 गुना में 100। इसे और सॉल्व करेंगे तो 2 चौके 8, 2 पंजे 10, 2 दूनी 4, ये 25 में कितना हो गया 25 दिया 75 बटा 2। इसको और सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा 37.5%। यही आपका आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, आइए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग हमारा सेकंड क्वेश्चन देख रहे हैं, एक शहर में 75% जनसंख्या शिक्षित है। यदि शहर की कुल जनसंख्या 8,896 है तो अशिक्षित लोगों की संख्या क्या है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। ये 75% है, इसको हम फ्रैक्शन में सॉल्व करेंगे 75%, और इसकी जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है 3/4, 3/4। ठीक है, अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि शहर की कुल जनसंख्या, हमने इसको शहर का कुल जनसंख्या मान दिया 4, इसका 75% 3 आ गया, तो 3 क्या है, ये शिक्षित है, ये हो गया आपका शिक्षित। और ये आ गया आपका कुल जनसंख्या। ठीक है, अगर आप कुल जनसंख्या में से शिक्षित माइनस करेंगे तो आपके पास अशिक्षित लोग आ जाएंगे। ठीक है, अगर आप 4 में से 3 माइनस करते हैं तो 1 आ जाएगा आपके पास। ठीक है, हमें ये निकालना है 1। 4 की वैल्यू हमें गिवन है, तो 4 यूनिट की वैल्यू हमें गिवन है, वो है 8,896। और जब हम इसे 4 से डिवाइड करेंगे तो 1 यूनिट की वैल्यू आ जाएगी 4 दूनी 8, ये आपकी 1 यूनिट की वैल्यू आ गई। अब हमें निकालना कितना है, अशिक्षित लोगों की संख्या, तो यही है अशिक्षित लोगों की संख्या कितनी है 2224, यही आपका आंसर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, आइए देखते हैं थर्ड क्वेश्चन। फ्रेंड्स आप देख रहे हैं हमारा थर्ड क्वेश्चन। मोहन अपनी आय का 1/3 घर के किराए पर खर्च करता है और बचे हुए भाग का 2/3 अन्य कामों में खर्च करता है। यदि वह प्रति माह 1200 रुपये बचाता है तो उसकी मासिक आय क्या है। तो इस टाइप क्वेश्चन हम कैसे करेंगे, शॉर्ट ट्रिक देखिए इसका, यहाँ 1/3 कह रहा है और यहाँ 2/3। हम ऐसा नंबर लेते हैं जो दोनों से भाग हो जाए, तो मैं ले लेता हूँ 18 ले लेता हूँ। ठीक है, मैंने एक नंबर ले लिया 18। अब मैंने इसका 1/3 निकाला, 18 का 1/3 मैंने निकाला तो कितना आ गया 3 6 पे जाएगा तो 6 आ गया, 3 6 का 18, तो 6 आ गया। 1/3 घर के किराए पर खर्च करता है। अब देखिए 1/3 निकल गया 18 का, तो क्या कर रहा है, ये किराए पे खर्च करता है। किस पे, किराए पर। ठीक है, और बचे हुए भाग का 2/3 भाग बचा हुआ, यानी कि 18 में से अगर मैं 6 घटाऊंगा तो कितना आ जाएगा 12, तो हमारा 12 बचा। बचे हुए भाग का 2/3, 2/3
अन्य कामों में खर्च करता है। अब इसको निकालेंगे तो 3 चौका 12, 4 दूना 8, अन्य कामों पर खर्च करता है ये। ठीक है। और क्या कह रहा है, यदि वह प्रति माह 1200 रुपये बचाता है। अब देखिए 18 हमने माना था, 18 में उसका 6 तो किराए पे खर्च हो गया, 8 उसका अन्य कामों पे खर्च हो गया, तो बचा कितना? 18, 8 और 6 14, 14 तो खर्च हो गया। 18 में से हम 14 घटाएंगे, कितना बचेगा? 4, तो 4 इसका बचत हो गया। और ये बचत किसके बराबर है? 1200 रुपये के बराबर। तो कितना आ जाएगा? 1 यूनिट की वैल्यू यहां से 300 आ जाएगा, 1 यूनिट की वैल्यू 300 आ गया। अब पूछा क्या है, उसकी मासिक आय क्या है? हमने क्या माना था? 18 माना था मासिक आय। तो मासिक आय 18 है और 300 यूनिट आ गया, तो उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। 18 मल्टीप्लाई 300, तो कितना आ जाएगा? 5400। ये आपका आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग 4th क्वेश्चन देख रहे हैं, एक 10 सेंटीमीटर की रेखा भूल से वह 12.5 सेंटीमीटर मापी गई, त्रुटि प्रतिशत ज्ञात करें। एक आदमी जो है 10 सेंटीमीटर की रेखा उसे मापनी थी, उसने भूल से 12.5 सेंटीमीटर माप लिया, तो जो गलती उसने किया, भूल किया, त्रुटि किया, उसका हमें प्रतिशत निकालना है। तो फ्रेंड्स इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिलता है तो आप कैसे करेंगे? इसका एक फॉर्मूला दे देता हूं आपको मैं। त्रुटि बटा माप माइनस त्रुटि इंटू 100। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है भूल या त्रुटि, तो आप ये फॉर्मूला लगाएं और इस क्वेश्चन का आंसर निकाल लें। देखिए कैसे करते हैं। त्रुटि, कितनी ही गलती उसने करी? 10 मापना था, 12.5 की गलती कर दी, 12.5 माप लिया तो 2.5 की गलती करिए। कैसे निकालेंगे त्रुटि? 12.5 उसने माप लिया, उसे मापना कितना था? 10 सेंटीमीटर, तो उसने गलती कितने की करी? 2.5 सेंटीमीटर की गलती कर दी, तो ये त्रुटि हो गया हमारा। क्या हो गया? त्रुटि। तो त्रुटि आएगा ऊपर 2.5। उसने मापा कितना? 12.5 मापा, माइनस त्रुटि कितनी करी उसने? 2.5 की, मल्टीप्लाई 100। बस, अब इसको कैसे सॉल्व करना है आगे देखते हैं। 2.5, ये 12.5 में अगर 2.5 घटाते कितना आ जाएगा? 10 गुने में 100, और जो इसका पॉइंट हटेगा तो कितना आ जाएगा? ये 0 नीचे आ जाएगा, तो 100 से 100 कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास कितना आंसर आ गया? 25%। यही हमारा आंसर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आप हमारा 5th क्वेश्चन देखें। 5th क्वेश्चन में है, वर्ष 2008 में कुल 37% कर्मचारियों ने कर अदा किया, कर मतलब टैक्स अदा किया, गैर कर कर्मचारियों की संख्या 12,600 है। मतलब जिन्होंने टैक्स नहीं दिया उन कर्मचारियों की संख्या है 12,600। कर्मचारियों की कुल संख्या बतानी है। ठीक है, अब हम इसे क्वेश्चन कैसे करेंगे? यहाँ 37 है, तो इसको हम मान लेते हैं कर्मचारी संख्या 100 मान लेते हैं। ठीक है, हमने कर्मचारी संख्या 100 मान लिया और 37% कर्मचारियों ने कर दिया, तो 37% कर्मचारियों ने कर दे दिया। अगर 100 का 37% निकाले तो 37 आएगा। 100 में से 37 गए तो कितना आ गया? 63। तो टोटल कर्मचारी 100 है, 37 कर्मचारियों ने कर टैक्स दे दिया और 63 कर्मचारियों ने टैक्स नहीं दिया। तो हमें यही गिवन है कि गैर कर कर्मचारियों की संख्या कितनी है? 12,600। मतलब 63 जो कर्मचारी यानी कि 63 यूनिट की वैल्यू हमें गिवन है, वो है 12,600। यहां से हम 1 यूनिट की वैल्यू निकाल लेंगे, तो वो आ जाएगा 63, 2 बार चला जाएगा ये। ठीक है, और हमें क्या पूछा है?
कर्मचारी की कुल संख्या, हमने कर्मचारी की कुल संख्या कितनी मानी थी 100, तो 100 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 200 इंटू 100, तो आंसर आ जाएगा 20,000 रुपए। ठीक है फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख रहे हैं 6th क्वेश्चन, एक टोकरी में 480 सेब हैं जिनमें से 288 सेबों को कुछ छात्रों में बांट दिया गया, तो टोकरी में शेष सेबों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो इस टाइप क्वेश्चन कैसे करेंगे, 480 सेब हैं, टोटल सेब हैं 480, ठीक है। जिनमें से 288 सेबों को कुछ छात्रों में बांट दिया गया, तो 288 हमने बांट दिया, तो बचा कितना 2, 7, 9, 8, 17, 192 ये बचा। तो टोकरी में शेष सेबों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। इतने तो बांट दिए गए और जो बचा है वो है 192, हमें इसका प्रतिशत निकालना है। कैसे करेंगे, 192 जिसका हमें निकालना है और 480 टोटल सेब है, परसेंट निकालना है तो इंटू का 100। अब इसे काटिए, 2 9 18, 2 6 12, 0 से 0 कैंसिल हो गया, 2 1 2 2 4, 2 5 10, 12 8 96, 8 5 40%, ये आपका आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स ये हमारा 7th क्वेश्चन है, अमन की कमाई 60% घट जाती है और उसके बाद फिर 60% बढ़ जाती है, उसकी कमाई पर अंतिम हानि परसेंट ज्ञात कीजिए। फ्रेंड्स इस टाइप का क्वेश्चन आपको देखने को मिले तो सिर्फ एक फॉर्मूला आप लगाना, x प्लस वाई प्लस एक्स वाई डिवाइड बाय 100। सिर्फ एक लाइन में आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। कैसे, देखिए 60% पहले घट जाती है तो घटने का मतलब माइनस लगा दीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर 60% बढ़ जाता है तो बढ़ने का तो प्लस लगा दीजिए। 60% घट गया, 60% बढ़ गया, और यही एक्स वाई जो हमने यहाँ पुटअप किया है वही एक्स वाई हम यहाँ पर लिख देंगे, माइनस का 60 और 60 डिवाइडेड बाय 100। ये 0 से 0, 0 से 0 कैंसिल आउट हो गया, प्लस माइनस है तो ये कट जाएगा, 0 आ जाएगा, और ये माइनस का 6 6 36 आ जाएगा, 36% ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी स्कूल में 40% छात्र लड़के हैं और लड़कियों की संख्या 912 है, स्कूल में लड़कों की संख्या ज्ञात करनी है, हमें संख्या बतानी है। तो इसको हम फ्रैक्शन से सोल्व करेंगे। ये 40% है तो 40% जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो होती है 2/5, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था, ये जो होता है टोटल होता है, टोटल नंबर, यानी कि लड़कों की संख्या टोटल है ये 5 है, जिसमें से जिसका अगर हम 5 का 40% निकालेंगे कितना आ जाएगा 2, तो 2 हो गया लड़कों की संख्या। तो 5 में से अगर हम 2 माइनस करते हैं, कुल छात्र में से लड़कों की संख्या माइनस करते हैं तो कितना आता है, लड़कियों की संख्या आ जाती है, यानी कि 3, और 3 यूनिट की वैल्यू हमें गिवन है और वो है 912। यहां से हम 1 यूनिट की वैल्यू निकाल लेंगे, 3 से भाग करके, तो कितना आ जाएगा 304। हमने क्या पूछा है क्वेश्चन में, स्कूल में लड़कों की संख्या बतानी है, तो ये लड़कों की संख्या है 2, तो 2 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी 608। ये हमारा आंसर है दोस्तों। तो फ्रेंड्स ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, एक व्यक्ति की वेतन का 20% किराए के तौर पर 60% रहने के खर्च में जाता है और 10% उसकी बचत है। यदि वह शेष बचे 30 रुपये अपने बच्चे की शिक्षा पर खर्च करता है तो उसका वेतन ज्ञात करें। तो फ्रेंड जितना बड़ा एक क्वेश्चन है उतना ही छोटा इसका सॉल्यूशन है, आइए देखते हैं। हमने क्या करा, उसी की तरह पहले 100 माना कि इसकी टोटल कुल आय कितनी है 100 रुपये है,
अब 100 का हम इसका 20% निकालेंगे तो कितना आएगा? 100 का 20% अगर हम निकालते हैं तो ये हो जाएगा 20। ठीक है, तो 20 कितना हो गया? किराए पे खर्च करता है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। 60% रहने में खर्च करता है, तो 100 का 60% निकालें तो 60 आएगा। रहने पे खर्च करता है। और 10% उसकी बचत है, यानी कि 100 का हम 10% निकालेंगे कितना होगा? 10 रुपये इसकी बचत है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? यदि वह शेष बचे 30 रुपये अपने बच्चे की शिक्षा पर खर्च करता है। अब देखते हैं बचा कितना। 60, 10 तो इसका बचत हो गया, 60 इसका रहने पे खर्च हो गया, 20 रुपये इसका किराए पे खर्च हो गया। टोटल कितना हो गया? 60, 20, 80 और 10, 90। 90 तो इसका खर्च हो गया। 100 में से 90 खर्च हो गए तो बचे इसके बाद कितने? 10 रुपये। और 10 रुपये क्या करा? शेष बचे 30 रुपये अपने बच्चे की शिक्षा पर खर्च करता है। तो जो 10 रुपये बचे ये इसका 10 यूनिट हो गया। और 10 यूनिट की वैल्यू कितनी गिवन है हमें? 30 रुपये। और इससे इसका 1 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? इसको इससे भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा? 3। 10 तिया 3। और हमें पूछा क्या गया है? तो उसका वेतन ज्ञात करें। हमने वेतन कितना माना था? 100 रुपये। तो इसको 100 यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 3 गुना 100 तो कितना आ गया? 300। ये आपका आंसर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भिन्न के अंश में 40% की वृद्धि और उसके हर में 30% की कमी कर दी जाए तो नई भिन्न 3/4 प्राप्त होता है। तो प्रारंभिक भिन्न बताइए। तो इसमें पहले आपको पता होना चाहिए कि हर ऊपर अंश होता है और नीचे हर। इसको हमने अंश को x मान लिया और हर को हमने y मान लिया। ठीक है, अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि अंश में 40% की वृद्धि कर दी जाए। तो मतलब 40% मतलब अगर इसको मैं 40% वृद्धि कर दिया तो अंश को मैं 100 मान लेता हूं, तो 40% की वृद्धि हो जाएगी तो कितना हो जाएगा? 140। तो गुने में 140 और हर में 20% की कमी कर दी जाए तो हर में भी वही 100 का अगर मैं 20% कम कर दूं तो कितना हो जाएगा? 80। तो गुने में 80 कर दी जाए तो नई भिन्न कितना प्राप्त होता है? 3/4 प्राप्त होता है। अब इसे सॉल्व कर देते हैं। 2 चौक 8, 2 सत्ते 14, 4 से 4 कैंसिल, तो ये हो जाएगा x और y की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी। x की वैल्यू 3 और y की वैल्यू 7। तो ये हमारा प्रारंभिक भिन्न निकल आया फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, ये हमारा 10 क्वेश्चन था। आगे का हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स।